हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। दोस्तों यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी यूज करते हैं रियलमी का फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी कॉल साउंड प्रॉब्लम है, दोस्तों कॉल पर आप बात करें आपकी आवाज़ नहीं जा रही है जिससे बात कर रहे हैं, या जिससे बात करें उसकी आवाज़ आपके फ़ोन में नहीं आ रही है, कोई भी कॉल साउंड प्रॉब्लम है 1 मिनट के अंदर सही हो जाएगी। सबसे पहला काम, आप अपनी इस फ़ोन डायलर को दबाए रखिए। फ़ोन डायलर को दबाए रखते हैं तो यहाँ पे ऊपर ऐप इन्फो का ऑप्शन शो होता है, आपको इस पर क्लिक कर देना। ऐप इन्फो के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देख पाएंगे आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस शो होता है। बीच में एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है स्टोरेज यूजेज नाम से। आप ये देख सकते हैं स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। लेफ्ट साइड क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके डिलीट पर क्लिक कर दीजिए। इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा, टेंशन आपको नहीं लेना है। अब दोस्तों आप कॉल डायलर का यूज़ करिए, कोई भी कॉल साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं आएगी, 100% गारंटी है। वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा।